आज हमने मुर्गियों को खाने के लिए ये बजरी देनी है। जी हाँ, ये बिल्कुल सच है, क्योंकि ये जीरो साइज चिप्स कैल्शियम का खजाना है और मुर्गियों के लिए कैल्शियम बहुत जरूरी चीज है। कैल्शियम की कमी की सबसे बड़ी अलामत मुर्गी अंडा कच्चा देना स्टार्ट कर देगी और कैल्शियम के लिए इस जीरो साइज चिप्स से बेहतर कोई चीज नहीं। इस फ्लाक को हम ये पहली दफा यूज करवा रहे हैं, इसलिए ये थोड़ा सा झिझक रही है। कोई बात नहीं, 1-2 दिन तक ये ठीक हो जाएंगी। इस जीरो साइज चिप्स के साथ आप मुर्गी की बंद पोट का भी इलाज कर सकते हैं। इसका तरीकाकार मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा, तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और फुल व्लॉग्स देखने के लिए यूट्यूब पर सर्च करें HS पेट्स व्लॉग्स।